children, all these manifestations of God has suffered. Jesus was put to cross. People were putting nails into his body through a thick hammer. They were killing him. And he was praying, God, oh God, pardon them, those who are killing me, because they are ignorant. They are not criminals. They are ignorant because they have not known about God. They have known the teachings of God. They have not known the teachings of God. They are ignorant. Pardon them. That is a strength. That is a might of soul. You are so mighty. If anybody kills me, I will pray, God, oh God, save me. He is killing me. But on the contrary, Jesus was saying, oh God, pardon them. You are fearful that God may not punish them, those who are killing me. He was fearing that. He wanted to save those people who were killing him. So dear children, that is the power. All these people have suffered. Muhammad Sahib suffered for 13 long years. The persecutions and the hands of the barbarous jungly tribes in Arabia, in Mecca. And one of the night he went, left Mecca on the night in the hiding, to Medina. And the killers followed him, pursued him up to Medina. And some of the disciples of Muhammad left, ran away from Abyssinia, seeing that the killers are coming to kill them. He was left alone. Then the power came to God. God, you are doing the right thing. These barbarous jungle tribes are committing treachery to the poor people. If they gave 10 rupees loan, they will ask for 10 rupees as interest. If the poor person cannot pay 20 rupees, they will ask for 20 rupees fine to be paid. It becomes 40. If the person cannot pay 40, then they will take away the wives, their daughters, their cattle, and their children, and do all sorts of treachery to them. So Muhammad was opposing them. And Muhammad had to suffer. Those barbarous jungle tribes wanted to kill him. They said, who are you to stop us? And then God gave him strength. He said that I gave strength to Ram 7,500 years ago to kill Ravana. And I gave strength to Arjuna through Krishna to fight a battle with Duryodhana, Kauravas, for the sake of justice. And Arjuna was won. And I give you strength to fight with these barbarous jungle tribes. I give you strength. Then the strength came, godly strength came. He fought with them and he won the battle and established that God is Rabbul Alameen. The first verse in Quran, Allah says, I am Rabbul Alameen. I am not Rabbul Muslimin. I am not the Rabb of Musliman. I am Rabb of the whole world. I am the creator of the whole universe. All the people have been created by one Allah, one God. The children, where from these names came? Well, God had no name. It is the people who were born, they realized there is some power which is running this whole world. The air, the water, and the sun, and the moon, and the sky, and the stars, and so many, wheat flour, and so many rice, they are all godowns inside the earth. There is so many things inside. God has created all this for us. So they realized there is some power, and to remember him, they kept a name. English-knowing people kept his name as God. Arabic-knowing people kept his name as Rabb or Rabbul Alameen. Urdu-knowing people kept his name as Allah Khuda. Hindi-knowing people kept his name as Ishwar, Bhagwan, Paramatma.
Likewise, in German, French, Russian, Spanish, in every language, the people have kept a name. These names have been kept by people. There is no name of God. No, God was never born. God has no mother or father. When a child is born, mother, father keeps the name. But he has never taken birth. He has no mother or father. So he has no name. He is a nameless. But then, all these names have been given by the people of this world to their children. This is, we have to know that God is one. And all the religions have come from one God. The basic purpose of all the religion is to safeguard the interest and promote the unity of the human race and to foster the spirit of love and fellowship amongst men. All these revelations have come from age to age, from place to place. Ramayana says, jab jab hoye dharma ki hani aur baane asura adham abhimani to tab tab prabhu dhari vivid sharira harahi kripa nidh sajjan peera. To dharma na market mein milta hai aur na chuhe kaatte hain dharma ko. Dharma ke maani hote hain hamara kartavya. और जब परमात्मा ने सृष्टि बनाई और एडम और ईव को बनाया तो धर्म स्थापित कर दिया. तो परमात्मा ने सृष्टि बनाई, आकाश पाताल पर्वत पहाड़ सूरज चांद हवा पानी सब चीजें बनाई, और इतने पशु बनाए और मनुष्य बनाए और मनुष्यों का एक धर्म भी बना दिया. परमात्मा ने धर्म कहा एडम और ईव को, देखो तुम्हारा एक ही धर्म है, धर्म या कर्तव्य एक ही बात है, और वो तुम आपस में प्रेम से रहना, एकता में रहना, बस इतना ही गुण रहते है, यही तुम्हारा धर्म है, इसके अलावा कोई धर्म नहीं है. और ये धर्म शाश्वत है, अपरिवर्तनीय है, युगों युगों तक रहेगा. इस धर्म पर जो चलेंगे वो सुखी होंगे, इस धर्म को जो नहीं मानेंगे वो अधर्मी कहलाएंगे और विनाश होगा. धर्म तो एक ही है जो परमात्मा ने स्थापित किया. जब मानव समाज बनाया तो धर्म कर्तव्य उनका निर्धारित कर दिया, प्रेम से रहो. और भगवान ने कहा कि देखो तुम्हारी जो संतान हो उनको भी बताना वो प्रेम से रहे, वो एकता में रहे, और उनसे कहना कि जब उनकी संतान हो वो भी ये बात बता दे. पीढ़ी दर पीढ़ी ये बात सबको बता दी जाए कि धर्म एक है, धर्म शाश्वत है, धर्म अपरिवर्तनीय है, न कभी बदला है न कभी बदलेगा. धर्म तो बदलता ही नहीं. और ये शिक्षाएं जो हैं इन सब में एक ही बात है, बेसिक पर्पज ऑफ ऑल द रिलीजन इज टू सेफ गार्ड द इंटरेस्ट एंड प्रमोट द यूनिटी ऑफ द ह्यूमन रेस एंड टू फस्टर द स्पिरिट ऑफ लव एंड फेलोशिप अमंगस्ट मेन. ऑल द रिवील्ड बुक्स ऑफ गॉड आर अनएरिंग, नो मिस्टेक इन इट, and collected wisdom that are sent by one God as required from age to age to open the mental locks of mankind and to cure the maladies of the age. Aur ye kehte hain God has revealed his words progressively and cyclically over a time through a series of divine teachers, and the teachings are tailored to suit the needs of different ages and places of their appearance. तो ये विभिन्न जगहों पे आते हैं, विभिन्न समयों में आते हैं, आवश्यकता के अनुसार भेजता है भगवान. जब न्याय की आवश्यकता हुई तो कृष्ण जी को भेजा कि जाओ मानव जाति को सिखाओ न्यायार्थ, अपने बंधु को भी दंड देना धर्म. और जब जाति पाति बढ़ी तो उन्होंने कहा कि भैया ये तो समाज बढ़ जाएगा, भगवान ने तो आदेश पहले ही दिया पूरे समाज को एक रखो, ये तो ब्राह्मण और क्षत्रिय और वैश्य शूद्र में बढ़ जाएगा चार टुकड़ों में, तो ये तो गलत है, ये तो भगवान की इच्छा के विरुद्ध है. भगवान ने कहीं इन किताबों में जो रिवील्ड बुक्स हैं कहीं भी नहीं है. और जब यीशु बहुत हृदय पत्थर हो गए लोगों के तो करुणा का सागर बहाने के लिए यीशु मसीह को भेजा कि जाओ मानव के दिलों में करुणा और दया का भाव पैदा करो. और जब उन्होंने कहा कि हे परमात्मा
तू इन्हें माफ कर दे जो मुझे सूली देना है, और वो मर गए। तो सारे लोगों के हृदय बदल गए, उन्हीं लोगों ने ईसाई धर्म का प्रचार कर दिया सारे संसार में। तो सारे संसार में एक संदेश दे दिया, और वो ये था कि ये जो धर्म है ये एक है, और धर्म कर्तव्य है, और कर्तव्य एक ही है, प्रेम करें एक दूसरे को, और कोई कर्तव्य नहीं, एक ही धर्म है, ये कभी बदला ही नहीं और न कभी बदलेगा। प्यारे बच्चों, मैंने एक बच्चे से पूछा क्लास में, कहाँ जा रहे होंगे? बोले कि जी छुट्टी हो गई है स्कूल की, घर जा रहा हूं। तो मैंने उससे पूछा तुम्हारे घर कहाँ? बोला कि जी स्कूल के सामने वाला। मैंने कहा यार वहां तो तुम्हारे पिताजी की प्लेट लगी, मैं तो तुम्हारा घर पूछ रहा हूं। वो लड़का कहता है सर आप क्या बात करो, अरे मेरे पिता का घर मेरा नहीं है क्या? मैंने कहा यार तुम तो बड़े होशियार मालूम पड़ते हो, क्या बात की, पिता का घर अपना ही होता है, वाह वेरी गुड वेरी गुड। वो लड़का बोला सर इसमें कौन सी खास बात है साहब? अरे नहीं नहीं तो बहुत बढ़िया बात बता रहे हो, पिता घर अपना होता है। मैंने ये बताओ यार ये घर किसका है? वो लड़का कहता है मेरा है। मैंने कहा हद हो गई, ये घर तेरा कैसे? साहब मेरे बड़े पिताजी ने बनाया। मैंने क्या मतलब? अरे साहब मेरे पिता ने बनाया। मैंने यार तेरे पिता ने वो चार कमरे का मकान सामने वाला बनाया और ये तेरे पिता ने बना दिया? अरे सर हर आदमी के दो पिता होते। अरे मैंने कहा यार तेने तो गजब कर दिया, मेरा तो एक ही पिता है। नहीं साहब हर एक के दो होते। मैंने कहा तू बता यार दो कौन से होते? अरे सर एक शरीर का पिता जो टेम्परेरी है 100 वर्ष रहेगा लगभग, और एक पिता परमानेंट है जो कभी मरता ही नहीं, वो परम पिता परमात्मा है, वो भी तो हमारे पिता है आत्मा का पिता। आत्मा तो हमारे अंदर जो है जब तक उसकी आत्मा है तब तक आंखें देखती हैं, कान सुनते हैं, वाणी बोलती है, मुंह खाता है, हाथ पैर हिलते डुलते हैं, मस्तिष्क काम करता है। और जब आत्मा चली जाए तो ना आंख देखेगी, ना कान सुनेगी, ना वाणी बोलेगी, ना मुंह खाएगा, ना हाथ पैर हिलेंगे डुलेंगे, सब कुछ चला जाएगा। तो वो परमात्मा जो हमारे अंदर है, हमारी आत्मा में है, उस परमात्मा ने ये सृष्टि बनाई है, अब वो अपना ही पिता है। ये सब जमीन है मेरी, ये आसमान है मेरा, मकीन हर मकान हूं मैं, हर एक मकान है मेरा। मैं क्यों कहूं कि बस मेरा वतन ये मुल्क हिंद है, कि मैं हूं सारे जान का सारा जहान है मेरा। प्यारे बच्चों ये सब जमीन है मेरी, ये वसुधैव कुटुंबकम, ये पूरी वसुधा कुटुंब है। तो ऐसा विचार हमको सीखना है, और ये घर भी अपना है क्योंकि हमारे पिता ने बनाया। तो आज का हम समझते हैं, और रामायण के बारे में हम बता दें इसमें एक चौपाई है कि ढोल गमार शूद्र पशु नारी और ये सब ताड़न के अधिकारी, बड़े लय सुल्तान से गाते। मैंने सारी जिंदगी लोगों से पूछा भैया ये जो तुम्हारा ये इसमें है ये तो कुछ बात समझ में आती नहीं, क्योंकि गीता के अनुकूल नहीं, त्रिपिटक और बाइबल और कुरान और गुरु ग्रंथ साहब के अनुकूल नहीं। ढोल गमार तो सारे अवतार थे उस जमाने में, कोई स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी डिग्री कॉलेज और इंजीनियरिंग कॉलेज और मेडिकल कॉलेज नहीं थी, तो सभी ढोल गमार थे, तो क्या ताड़ना के अधिकारी है? और ये शुद्ध अशुद्ध क्या होता है? भगवान ने तो सबको बराबर बनाया। और पशु तो हमारे बहुत काम आता, गाय हमें दूध देती है, भैंस हमें दूध देती है, और ये सारे पशु हमारे काम आते। गाय का बछड़ा बैल बनकर के हमारे खेत जोतता है जिससे अनाज पैदा होता है, इनको प्रताड़ित करना चाहिए। और नारी जिससे अवतार पैदा हुए, ये अवतारी कहाँ होते नारी को प्रताड़ित करते थे, और हम कहाँ से होते, ये संसार कहाँ होता? तो नारी को प्रताड़ित करना चाहिए, कोई जवाब नहीं उनके पास। आज तक सारे तीर्थ स्थान हुआ है हमें, कोई जवाब नहीं है। प्रिय मित्रों ये जो किताबें संत और महात्मा लिखते हैं बहुत कुछ सही होती हैं, लेकिन इसको हमेशा जो रिवील्ड बुक है उस पर तोलना चाहिए उसके अनुसार है कि नहीं, यदि रिवील्ड बुक के अनुसार है तो उसे मान लेना चाहिए। तो इसमें पूरी शिक्षाएं
रिवील्ड बुक है हमारी गीता कुरान बाइबल उसके अनुसार है जो पूरी शिक्षाएं मान्य है केवल एक शिक्षा मान्य नहीं। अब मनु महाराज जी ने महर्षि मनु जी ने वर्ण व्यवस्था बना दी। ये वर्ण व्यवस्था गलत है, ये तो ईश्वर का विरोध है। ईश्वर ने तो एकता के लिए बोला, सब धर्मों में एक ही बात। तो प्यारे बच्चों, हमें जीवन में अच्छे काम करने के लिए ईश्वर से जोड़ना बहुत जरूरी है और आज का यही संदेश है और यही हमारी प्रार्थना है कि हम सब अपने आप को ईश्वर से जोड़ें और हमारी शक्ति का स्रोत है हमारी आत्मा का बल। टू माई पावर्टी एंड टू दाई वेल्थ, भगवान तू बड़ा धनवान और मैं बड़ा निर्धन। भाई मेरी जेब में तो 1,000-1,500 रुपया पड़ा भी है, भगवान की जेब में 1,000-1,500 है कि नहीं? वो तो कहीं दिखाई नहीं पड़ता, मुझे तो नहीं लगता कि उसके पास 1,000-1,500 भी होंगे, फिर भी वो धनवान क्यों है? तो देखिए वो कितना धनवान है इसका पता कैसे लगेगा। उसके अवतार कष्ट उठाते हैं, राम ने 14 वर्ष का वनवास लिया, मोहम्मद साहब 13 वर्षों तक मौत के साए में जिए, ईसु मसीह को फांसी दे दी गई, बाहुल्ला 40 साल में जेल में रहे, गुरु नानक देव जी के सारे शिष्यों को बहुत तकलीफें दी गई। तो प्यारे बच्चों, ये जो तकलीफें प्रभु के मार्ग में उठाते हैं यह है ईश्वरीय धन, यह है आध्यात्मिक धन। ये धन सबसे जरूरी है कि हम प्रभु के मार्ग में कितना कर सकते हैं, कितना त्याग बलिदान, वही हमारी असली संपत्ति है। We raise the banner of our school and see it flying high. We raise together all our voices till they reach the sky. CMS is the place to be. CMS is for you. इस दुनिया में अरबों की संख्या में लोग आते हैं और फिर चले जाते हैं, परंतु संसार में कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनकी सोच, जिनकी बातें, जिनके कार्य और जिनका जीवन संपूर्ण विश्व की एकता और विश्व शांति जैसे व्यापक उद्देश्य हेतु
बलिदान एवं समर्पण की महान गाथा है। सौभाग्य से विश्व में एक ऐसा बिरला और अनोखा व्यक्ति है जिसे लोग डॉक्टर जगदीश गांधी के नाम से जानते और पहचानते हैं। एक ऐसा व्यक्ति जो वर्ष 1959 से एक अनोखे मिशन के लिए दिन भर कार्य करने के अलावा सोते वक्त भी चिंतन करता रहता है और इस मिशन की सफलता के लिए सदैव समर्पित रहता है। जी हां, डॉक्टर जगदीश गांधी का एकमात्र मिशन है विश्व एकता के द्वारा विश्व में शांति स्थापित करना। इसी मिशन को ध्यान में रखते हुए डॉक्टर जगदीश गांधी ने अति सीमित साधनों, शक्तिशाली दृष्टिकोण और अनेक आशाओं के साथ सिटी मॉन्टेसरी स्कूल की स्थापना की। उद्देश्य था कि एक दिन सभी विद्यार्थीगण सीएमएस के द्वार और प्रांगण से गुजरते हुए विश्व एकता और विश्व शांति के आदर्शों को जन जन तक पहुंचाएंगे। डॉक्टर जगदीश गांधी एक सुप्रसिद्ध भारतीय शिक्षाविद और विश्व के सबसे बड़े स्कूल सिटी मॉन्टेसरी स्कूल के संस्थापक प्रबंधक हैं। सीएमएस यानी सिटी मॉन्टेसरी स्कूल विश्व का सबसे बड़ा प्राइवेट स्कूल है और गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में सीएमएस का नाम दर्ज है। वर्तमान में तकरीबन 55,000 छात्र छात्राएं सिटी मॉन्टेसरी स्कूल में अध्ययन कर रहे हैं। सिटी मॉन्टेसरी स्कूल उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में स्थित है। सिटी मॉन्टेसरी स्कूल के 18 कैंपस हैं जो कि लखनऊ शहर के विभिन्न भागों में शिक्षा प्रदान कर रहे हैं। सिटी मॉन्टेसरी स्कूल को वर्ष 2002 में शिक्षा के द्वारा शांति का प्रचार और प्रसार करने के लिए संयुक्त राष्ट्र के यूनेस्को प्राइज फॉर पीस एजुकेशन से सम्मानित किया जा चुका है। सिटी मॉन्टेसरी स्कूल इस प्रतिष्ठित शांति पुरस्कार को प्राप्त करने वाला समूचे विश्व और भारत का प्रथम विद्यालय है। प्रत्येक रविवार को प्रातः 10 बजे से 11 बजे तक सिटी मॉन्टेसरी स्कूल के गोमती नगर प्रथम कैंपस में विश्व एकता सत्संग का आयोजन किया जाता है। इस सत्संग में सभी वर्ग और समुदाय के लोग सपरिवार सादर आमंत्रित होते हैं। डॉक्टर जगदीश गांधी पूर्व में लखनऊ विश्वविद्यालय छात्र संघ के अध्यक्ष रह चुके हैं। डॉक्टर जगदीश गांधी अतीत में उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ जिले के सिकंदरा राव निर्वाचन क्षेत्र से भारी मतों से विजय प्राप्त कर उत्तर प्रदेश विधानसभा के निर्वाचित सदस्य रहे हैं। डॉक्टर जगदीश गांधी को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा यश भारती सम्मान से भी अलंकृत किया जा चुका है। डॉक्टर जगदीश गांधी को तमाम अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय और राजकीय पुरस्कारों और सम्मानों से नवाजा जा चुका है। पिछले 5 दशकों से भी अधिक समय में डॉक्टर जगदीश गांधी ने एक विश्व शांति कार्यकर्ता और विश्व शांति दूत के रूप में अनेक देशों और प्रदेशों की यात्रा की तथा उन सभी स्थानों पर अपने विचारों और संदेशों से लोगों को जागरूक किया है। संयुक्त राज्य अमेरिका के जॉर्जिया नगर की कुंजी, फिलीपींस के प्रतिष्ठित गुइसी शांति पुरस्कार, जर्मनी का प्रतिष्ठित न्यूक्लियर फ्री फ्यूचर स्पेशल अचीवमेंट अवार्ड और यूएसए का चेंज मेकर्स इनोवेशन अवार्ड, ये कुछ ऐसे सम्मान हैं जो कि सिटी मॉन्टेसरी स्कूल ने डॉक्टर जगदीश गांधी के सफल मार्गदर्शन में प्राप्त किए हैं। डॉक्टर जगदीश गांधी को वर्ष 2009 में रूस के बशकीर स्टेट पेडागॉजिकल यूनिवर्सिटी द्वारा शिक्षा में मानद डॉक्टरेट की उपाधि प्रदान की गई। इसके अलावा डॉक्टर गांधी को संसार के विभिन्न देशों के विश्वविद्यालयों ने अनेक मानक उपाधियां प्रदान की हैं। डॉक्टर जगदीश गांधी का मानना है कि मानवता के अस्तित्व के लिए एक विश्व न्यायपालिका का सृजन एक अंतिम और एकमात्र उपाय है और इसीलिए विश्व के 2.5 अरब बच्चों तथा जन्म लेने वाली भावी पीढ़ियों के उज्जवल एवं सुरक्षित भविष्य के लिए उनके मार्गदर्शन में सीएमएस के 55,000 विद्यार्थी
विश्व एकता और विश्व शांति के लिए निरंतर प्रयासरत हैं। सिटी मॉन्टेसरी स्कूल द्वारा 18वां विश्व न्यायतंत्र शिखर समारोह तथा विश्व के मुख्य न्यायाधीशों का अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन दिनांक 8 से 14 नवंबर 2017 के दौरान कानपुर रोड शाखा के विश्व एकता सम्मेलन केंद्र में आयोजित किया जा रहा है। डॉक्टर जगदीश गांधी के मार्गदर्शन में सिटी मॉन्टेसरी स्कूल द्वारा चलाए जा रहे विश्व एकता और विश्व शांति अभियान का मुख्य आकर्षण है वर्ष 2001 से निरंतर आयोजित एक अत्यंत सफल विश्व न्यायतंत्र शिखर समारोह तथा विश्व के मुख्य न्यायाधीशों का अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, जिसमें अब तक दुनिया के 126 देशों के 1000 से भी अधिक माननीय न्यायाधीश और राज्यों और गणराज्यों के माननीय प्रमुख भाग लेते आ रहे हैं। शिक्षात्मक सांस्कृतिक कार्यक्रम एवं चिंतन हेतु विश्व एकता सत्संग में आप सभी सपरिवार सादर आमंत्रित हैं।